आपको बताएंगे कि बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को किस तरीके से कोल्ड एंड फ्लू से बचा के रखा जाए विंटर सीजन में। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनकी इम्यूनिटी बहुत कम होती है और वो बहुत कमज़ोर होते हैं। तो ये जो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ, इससे इनकी इम्यूनिटी भी बढ़ेगी और ये कोल्ड और कफ से भी बच के रहेंगे। ये देखिए, मैंने 2 एलमंड लिए हैं और मैंने ऊपर की स्किन रिमूव कर दी है। आप चाहें तो इनको भिगो के भी रख सकते हैं रात को, और ऐसे भिगो के रखने से उनकी स्किन आराम से पील हो जाएगी। ये देखिए, अब मैं इसको ग्रेट करूँगी। इतना महीन ग्रेट करना है कि बच्चे के गले में फंसे ना। और इस बात का खास ख्याल रखना है, जब आप ये अपने बच्चे को देंगे तो आपको ये ऑब्जर्व करना है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि आप अपने बच्चे को जो एलिमेंट दे रहे हैं वो उसको सूट नहीं कर रहा और उसको कॉन्स्टिपेशन से एकदम से उसको लूज मोशंस लग रहे हैं। तो आप इसको ऑल्टरनेट डेज देंगे। चाहे तो आप इसको रोज़ दे सकते हैं अगर उनको सूट करे, और चाहे तो आप इनको ऑल्टरनेट डेज दे सकते हैं। मैंने 2 एलिमेंट ग्रेड किए हैं। आप एक करके पहले ट्राई कर लीजिए। अगर ये आपके बच्चे को सूट करे तो आप अपने बच्चे को 2 एलिमेंट्स रोज़ डेली दीजिए। ये देखिए, ये मैंने ग्रेड कर लिया। मैंने अच्छे तरीके से इसको ग्रेड कर लिया है। इसमें कुछ भी मोटा मोटा नहीं है। अब मैं इसमें हनी मिक्स करूँगी। हनी बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये हमारी इम्यूनिटी बहुत स्ट्रॉन्ग करता है और ये एंटीबायोटिक एजेंट माना जाता है। तो हम इसमें अभी देखिए, इसमें थोड़ा सा हनी अभी कम है, तो मैं इसमें थोड़ा सा हनी और डालूँगी। ज़्यादा नहीं डालना है, बस उतना ही डालना है कि बच्चा अंदर सॉलो कर सके और उसे गर्माहट उसके शरीर में रह सके। ये देखिए, इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए कि बच्चा इसको एंजॉय भी करेगा खाने में और उसकी इम्यूनिटी में भी बहुत फ़ायदा करेगा। ये रेसिपी, ये ट्रिक आप कम से कम 8 मंथ्स के बच्चे के लिए कर सकते हैं और ये उसकी इम्यूनिटी में और उसकी ग्रोथ में बहुत इम्पैक्ट करेगा। थैंक यू।